तो ये है फ्रेंड जियो का 5G सिम। तो चलिए हम जानते हैं ये जियो का 5G सिम वाले 4G सिम से कितना सस्ता है और कितना महंगा है। तो सबसे पहले फ्रेंड मैं आपको बता, अभी इंडिया में 5G नेटवर्क नहीं आया, अभी सिर्फ 5G जियो का सिम सिर्फ आया है। और मैं आपको बता, इंडिया में इस साल के अक्टूबर महीने के लास्ट तक 5G नेटवर्क इंडिया में आ सकता है। और फ्रेंड बात रही जियो सिम के पैसे का, ये जियो 5G सिम फ्रेंड बिल्कुल फ्री आ रही है, आपको सिर्फ इसका रिचार्ज का पैसा लगेगा, जो कि अभी फ्रेंड जियो का इंडिया में 5G रिचार्ज नहीं आया है। तो फ्रेंड जैसे ही इंडिया में 5G का नेटवर्क और रिचार्ज आ जाता है, मैं आपको तुरंत अपडेट दूंगा। तो फ्रेंड जानकारी पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।